أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين سورة أحقاف کا پہلا رکوع ہے جس میں سے کوئی آدھا حصہ گزر چکا جس کے اندر توحید سے متعلق مکے کی 13 سالہ زندگی نبوت والی نبوت کے پیام کی حقیقت والی صرف اور صرف عقیدہ توحید کی حقیقت کو ظاہر کرنا اس کی اصلاح کرنا اور کروانا انسان کی زندگی کے جتنے خرابیاں ہیں عقید توحید کے اندر خرابی ہے تو اتنے خرابیاں ہیں مضمون پڑھ کر کہہ دینا زبان سے ذکر کر کے سنا دینا یہ تو ظاہر ہوا وہ ظاہر صحیح ہے جو قلبی عقیدے کے ساتھ جڑا ہوا ہو قلبی عقیدے کے ساتھ جو ظاہر جڑا ہوا ہے ظاہر سے مراد زبان ظاہر سے مراد انسان کے اعضا ظاہر سے مراد انسان کی ساری عملی زندگی اس کا قول اس کا فعل اس کا اٹھنا بیٹھنا کاروبار کرنا زندگی کرنا معاملات کرنا تمام چیزیں جو عملی زندگی پریکٹیکل لائف ہے یہ دل کے صحیح عقیدے کے ساتھ جڑ کر رہنے کے بعد ان ساری چیزوں کے اندر نیکی رہے گی صحیح رہے گا کوئی خرابی نہیں رہے گی غیر مسلمان جو عقیدہ اسلام سے انکار ہے اور عقیدہ اسلام کو ظاہر کرنے والی چیز جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اس کی عقیدت نہیں ہے ایک تو کتاب کی عقیدت کا اظہار کرنا ہے چونکہ ذریعہ ہے اس کتاب کے ذریعے سے جو فرمان خداوندی ہے جس کی وضاحت اور تفصیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور سابقہ امتوں میں ان کے لیے جو جو اللہ تعالیٰ نے یا تو کتابیں دی تھیں یا صحیفوں کی شکل چھوٹی کتابوں کی شکل میں تھی یا کسی ایک رسول کی کتاب کے اوپر جب جب بندوں میں خرابی پیدا ہوتے چلی پھر نبیوں کا سلسلہ جاری رکھا چنانچہ تورات شریعت موسوی کو باقی رکھنے کے لیے ایک دو نے جب جب قوم بگڑتے گئی بگاڑ پودا ہوتے گیا سدھار کے لیے کسی نہ کسی نبی کا انتخاب کیا گیا تو شریعت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بار بار تجدید کرتے ہوئے اس کی حقیقت کو ظاہر کرتے ہوئے طویل زمانہ دیا اللہ تعالیٰ پھر جب خرابی انتہا کو پہنچ گئی اللہ کی کتاب میں تبدیلیاں پیدا کر دیے احکام کے اندر گول مول چیزیں کر دیے تو تورات کی جو اہم چیزیں ہیں اس کو اس کلام پاک میں منتقل فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس لیے خالی تلاوت کرتے وقت دیکھیں گے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور اہل کتاب کا تذکرہ سب سے زیادہ اب ہمارے لیے عقیدہ ہے کہ تورات اللہ تعالیٰ کی مقدس کتاب اس کی جو جو حقیقت بتلا دی اللہ تعالیٰ نے ہمارا ایمان یقین اس پر ابھی بھی وہ ظاہر کرتے ہیں بتاتے ہیں ہم نہ اس کا اقرار کریں گے نہ انکار کریں گے جو عقیدہ رکھنا تھا فلاں تھا اس کے اندر موجود ہے ایمان کی حقیقت ہر نبی کی حقیقت کو تسلیم کرنا اللہ کی گزری ہوئی ساری کتاب پر یقین رکھنا ایمان کے بنیادی چیزوں میں سے ہے
उसी बुनियाद के ऊपर कदीम अकीदे से, हर किस्म के अकीदे से जो बेजा किस्म के थे, बातिल थे, जिन जिन को बात समझ में आई इस्लाम के अंदर दाखिल हुए। सिर्फ दाखिला काफ़ी नहीं, इसलिए साहबा की ज़िंदगी में जो जो इस्लाम लाए उनकी सीरत मिलती है, फलानुन असलमा व हसना इस्लाम हो, फलाने इस्लाम में दाखिल हुआ और इस्लाम पूरा अच्छा करके भी बतलाया, पूरे अकीदे के पर कायम और बाकी रखा। अलगरस तो इसमें इन सबक आयतों में जिक्र था, जब बात समझ में नहीं आई कभी इल्ज़ाम दे दिए, ये तो कोई पुराने किस्से कहने उठा कर ला लिए, या कहने लगे कमाल दर्जे का कलाम है, सुनते ही ज़बान की हकीकत को जानकर जब सुनते हैं तो दिल की गहराई तक पहुंचता है, लेकिन रग रग के अंदर, खून के हर बूंद के अंदर बातिल परस्ती थी। कहने लगे ये तो जादू है, कभी कहने लगे ये हमारे अकीदे, हमारे रस्म रिवाज, हमारे तरीक़े के खिलाफ बातें पढ़ रही हैं, लिहाजा ये दीवानगी है। ये समझ बैठे कि दुनिया की ज़िंदगी हम जो इरादे से, हम जो अपने आज़ादाना फिक्र से गुजार रहे हैं, बस यही अकीदत है, यही हकीकत है। तो उनका क्या क्या बुरा होगा, उन सारी चीज़ों का इन साबिक आयतों के अंदर जिक्र है। यह भी जिक्र था कि जब हकीकत बतलाई जाती कलाम पाक से, इन आयतों की वजाहत से, तो कहते कि जादूगरी है। उससे बढ़कर आगे इल्ज़ाम ये दिए जो आज की आयत में उसी मजमून का सिलसिला आगे को है, बल्कि इन लोगों ने ये कहने लग गए नऊज़ बिल्ला, इस मोहम्मद ने खुद अपने दिमाग से, अपनी तरफ से चीज़ें बना बना कर गैर गलत चीज़ों का जिक्र कर दिया है, झूठ की आला किस्म जो होती है उसको इफ्तरा कहते हैं। इसलिए तोहमत भी जो हकीकत कुछ भी नहीं होती, इल्ज़ाम पड़े बड़े शद्दो मत के साथ, पूरी क़ुव्वत के साथ आगे बढ़ा दिया जाता है, वो भी इफ्तरा में आता है, वगैरह वगैरह। खुल ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन बंदों को समझाओ क़यामत जब तक कायम है, इसके जानने वालों, समझने वालों खुद समझो, दूसरों को भी समझाओ, ये गलत अकीदे के ये चीज़ ख्याल गलत है ये बताओ, हिकमत से, तदबीर से। इन इफ्तराई तो हूँ, देखो अगर मैंने अपनी तरफ से घड़ते हुए, अपनी तरफ से बनाते हुए अगर ये कर दिया मैं, तो फिर क्या अल्लाह ताला मुझे छोड़ने वाला है? जब अल्लाह ताला मेरी गिरफ्त करेगा, तुम्हारी बात को मानकर तुम्हारे अकीदे में जब मैं पलट जाऊँगा, तुम्हारे रस्म रिवाज को कबूल कर लूँगा, वो रस्म रिवाज में क्या क्या है, सब कुछ है, बुत परस्ती, फलां परस्ती, फलां परस्ती, फलां परस्ती, उसकी तफसीर बहुत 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 लंबी तोड़, जो अकीदे हकीकी अकीदे तौहीद से हटी हुई जितनी चीज़ें हैं, चाहे बशक्ल मुसलमान भी इनसे जुड़ता क्यों ना हो। इससे पहले की बैठक में इस चीज़ की मैं वजाहत कर दिया था एक वाक़े को भी, इसी शहर में, इसी महल्ले के करीब में, केरला का महारत रखने वाला जो हिंदुस्तान में मशहूर है, कोई वासु खानदान है, वो एक प्रोग्राम के लिए यहाँ पर आए थे, वो दो तीन दिन के लिए, मुझे भी बुलाया गया था, तो मेरे लिए क्या क्या करना था करे, नाम क्या था, मोहम्मद। वो अपने पेशे के माहिर थे, अलग बात है, इबादत क्या थी, बुतों की पूजा,
जब खानदानी नाम मिल गया, तरबियत से दूर रहे, खलबी दिल के अकीदे से दूर रह गए। गिनती नहीं की जा सकती, इतने हैं। तो कह देना अगर ये बात हकीकत है जो पयाम खुदाबंदी बताई जा रही है, जो खामोखा इल्ज़ाम दे रहे हो, अगर गलत बात अगर हमसे जारी होती तो अल्लाह ताला की जब गिरफ्त हमसे होंगी तो क्या तुम लोग बचाने आओगे उस वक़्त? तुम्हारी हाँ में हाँ मिलाकर अगर हम पलट जाएं तो क्या तुम बचाने आ सकोगे? फला तमलिकुना ली मिनल्लाहि शैया, रत्ती बराबर भी ज़र्रा भर भी डिफेंस करके बचाने की ताकत तुम में तो नहीं है। वो आलम इमा तुफीज़ नफ़ी, तुम जो इस कलाम पाक की हकीकत के बारे में जो कुछ कहते हो, तो लफ्ज़ को बदल कर जो कुछ बकवास करते हो, बकते हो, अल्लाह की ज़ात खूब बेहतर जानती हो। अल्लाह के कलाम को पूरी ताज़ीम के साथ सुनना गौर करने के बजाय उसको बकवास कहते हो। कफा भी शहीदम बैनी बैनकुम, अगर मानते नहीं, शुरू से आखिर तक इस्लाम के अंदर किसी भी चीज़ में जबर नहीं, दबाव हरगिज़ नहीं। अगर कोई दबाव में आकर कोई चीज़ करता है, मसलन नमाज के लिए भी आपकी चलती है, तो वो भी ऐसा तरीक़ा इख्तियार करना है कि कहीं वो गुस्से में आकर एकदम इनकार करने ना बैठे। इनकार का ज़रिया आपका गलत तर्ज़ बयान, गलत तर्ज़ अंदाज वजह बन जाएगा। यूँ कहो अज़ा हो गई है, यूँ कहो अज़ा हो गई, मैं चलता हूँ, मुझे तो नमाज़ पढ़कर आना है, फिर देखेंगे बैठक होगी। तुम भी चलो, ये तरीक़ा अंदाज सही नहीं है। शैतान गालिब आएगा, आप कौन मुझे बोलने वाले हैं? या कोई आपके दबाव में ऐसा है, चल आ भी गया तो इबादत के वो सवाब से नवाजा नहीं जाएगा, आपके दबाव में आया। बात समझ में आना तो करना है, नमाज में दाखिल होते अपने रब से जुड़ना है, ना कि आपके वजूद से जुड़ना है। अगर कोई मानता नहीं है, बात चलेंगी, बताते रहेंगे, या आप अपने अमल से जाहिर करते रहेंगे, इस्लामी रंग में रहेंगे, फिर ना माने तो अल्लाह शाहिद है, गवाह है, कौन सही कौन गलत, अल्लाह की शहादत ये काफ़ी है। और जो मान कर आ जाता है तो अल्लाह ताला उसके साबिका गलतियों को माफ़ करेगा, वो गफूर है, न सिर्फ माफ़ करेगा, पूरी अपनी रहमतों के अंदर दाखिल कर लेगा। फिर ये इनकार, आप नबीश नहीं होते, भला अल्लाह का पैगाम इंसान के पास आपको नबी ऐसे कैसे बना दिया? ये मसला पैदा ना होने के लिए अल्लाह ने इससे पहले, जैसा कि रिवायत मशहूर है, अल्लाह आलम 124,000 अंबिया का जिक्र, आप आखिरी नबी हैं, सारे के सारे नबी, सारे रसूल कौन थे, इतना तो हकीकी तौर पर नहीं तो सरसरी तौर पर हर कोई जानता है, हर कौम के अंदर इल्म फाम रखने वाले हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों में से अपने ख़ास बंदों को मुंतखब फरमाए हैं, उन तक पैगाम के लिए अपने ख़ास मखलूक फरिश्तों को जोड़ कर रखते हैं। इतना जानते हुए फिर इंसान रसूल कैसे होगा, ये ताज्जुब क्यों हुआ? तो उसका जवाब देते हैं, उसके जवाब में कह देना कि देखो, रसूलों की लिस्ट में मैं सबसे पहले रसूल बनकर नहीं आया हूँ। ये कोई नादिर अजीब वाक़या पहली मर्तबा हुआ है, ऐसा नहीं हुआ है। जिसको भी नबी बनाया है अल्लाह ताला ने, रसूल बनाया है, इंसानों को बात पहुँचाना है, इंसानों में से मुंतखब फरमाया है। और ये भी सुन लो, क़यामत के दिन मेरे साथ मेरा रब क्या करेगा मुझे पता नहीं, और तुम्हारे साथ क्या होने वाला मैं भी नहीं जानता, ये फैसले मैं भी नहीं जानता। वो जो बताता है सब मैं बताता हूँ,
ऐसा करने पर ऐसे बंदों के साथ ऐसा करेगा, दुनिया में ऐसा करेगा, ऐसा न करने पर इन बंदों के साथ ऐसा होगा, गजब की वजह से तुम्हारी दुनिया खुद तुम्हारे लिए एक मुसीबत बनकर रह जाएगी। इन तबीलाया जो बतलाते हैं, जितना फरमाने के लिए इरशाद होता है बस मैं उसे आगे फरमाता भी हूँ। तो इसमें यकीन करना है, ये हदीस शरीफ है, बस अल्लाह का फरमान है। किताबें पढ़ते जाएंगे आप, तालीम पाते जाएंगे, जहाँ समझा देंगे। वही दो किस्म की होती है, एक वही जली, एक खफी। जली कलाम पाक है, इसी कलाम पाक की वजाहत और तफसील, और तफसील के तौर पर वजाहत का तरीक़ा अल्लाह ताला ही अपने पैगंबरों को बतलाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया है, कभी तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को डायरेक्ट भेजकर इंसानी शक्ल में हाजिर करके बतलाया, कभी तो जिब्रील अलैहिस्सलाम आए इंसानी शक्ल में नहीं, गुफ्तगू करते हुए पूरी तरह आपके दिल में दाखिल फरमाया, कभी तो इस तरीके से कि वही के वक्त पर आपकी कैफियत बदल जाती, आपको आजू बाजू वालों को सुनाई नहीं देता, एकदम हजारों लाखों मक्खियाँ, शहद की मक्खियाँ अपने मकाम से जैसे भिन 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 भर के उठते हैं, इस जैसी आवाज़ आने लगती है, मैं मुतवज्जे होता हूँ। ये वही लेने में सबसे ज़्यादा मशक्क़त होती है। फिर कभी डायरेक्ट अल्लाह तबारक तआला इल्हाम का एक तरीक़ा था आपके कल्ब में डालते हैं, बस इन तरीक़ों में से किसी एक तरीक़े के साथ ही, जो सारे अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ था। वमा अना इल्ला नज़ीर मुबीन, मैं अपनी कोई गरज लेकर नहीं आया, न मानने वालों के लिए अल्लाह का गज़ब कैसा होगा इस ज़िंदगी में भी, खबर में भी, आखिरत में भी। ये वार्निंग देने के लिए, डराने के लिए मैं नहीं डरा रहा हूँ, अल्लाह ताला डरा रहे हैं। ये अल्लाह ताला का खौफ वार्निंग मुझे बताने के लिए जिक्र किया गया, जब जाहिर मेरी तरफ से हो रहा तो अल्लाह ने मुझे नज़ीर बनाया है। हमा ना इल्ला नज़ीर मुबीन खुल्लम खुल्ला। फिर एक आखिर बात इसमें कहते हैं, तुम बताओ, एक चीज़ गौर करो, है अल्लाह की तरफ से हकीकत भी, मगर तुम इनकार कर रहे नहीं है। अब बताओ, वाकई अल्लाह ताला की तरफ से है, तुमने इनकार कर दिया है, कर रहे हो, जबकि इसकी गवाही देने के लिए बनी इसराइल के बंदे, अन्य साबिका किताबों से ताल्लुक़ रखने वाले, जो आखिर जमा पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही दी, किताबों में मौजूद, बल्कि इंतज़ार करते रहे, वो इंतज़ार की मशहूर आवाज़ को सबों ने सुना, तो फिर हक होने के बावजूद तुम इनकार क्यों करते हो? अगर ऐसे करोगे तो हिदायत सही रास्ता कबूल करना नहीं चाह रहे कुफरी की तरफ, तो ठीक है, अल्लाह ताला इनको हिदायत के रास्ते यानी तौफीक वाली चीज़ इनको नहीं हासिल होती, या नाफरमानी की तरफ आगे बढ़ेंगे। यहाँ तक एक किस्म का तौहीद से मुतालक मज़मून था, अब इसी की वजाहत में एक दूसरे पहलू के साथ थोड़ी वजाहत पैगम्बर मूसा अलैहिस्सलाम तौरात के वजाहत के साथ और ज़िमन में चंद इंसान के ज़िंदगी से जुड़े हुए अहकाम का तस्किरा, अब ये दूसरे रुकू में इसकी इब्तदा चलेगी। सुभान अल्लाह।